हेलो एंड नमस्कार, आई एम ओमवेश उपाध्याय एंड यू आर वॉचिंग अस लाइव एट पीएम ई विद्या चैनल नंबर 9. डियर लर्नर्स, टुडे वी विल स्टडी मैथमेटिक्स ऑफ क्लास 9th एंड इन दैट वी विल स्टडी स्टैटिस्टिक्स पार्ट 1. बट बिफोर वी बिगिन आवर सेशन आई वुड लाइक टू टेल यू टू वेरी इंपॉर्टेंट थिंग्स दैट इफ यू हैव एनी डाउट्स और क्वेश्चंस यू कैन कॉल अस ऑन आवर फोन नंबर विच इज 8800440559. यू कैन ऑल्सो ईमेल अस एट dth.class9@cit.nic.in. So what wonders you when we talk about mathematics? That mathematics tell us complex theories and equations through which we can understand the world. And in that, when we study mathematics, statistics is a very important chapter. And today, to teach us that, we are joined in our studios by Ms. Beena Prakash. Ma'am is senior PGT mathematics at Campion School, Bhopal. Welcome in the program, ma'am. Good evening. Good evening to all my learners. Good evening to Omvesh ji. A good start, Omvesh ji. Indeed, ma'am. And I think in me and all the learners are also very interested in learning from you, statistics part 1. So before we begin the session, ma'am, I would like to know from you that what we are going to study in that and what is ahead. Sure. As you said, it deals with mathematics, it deals with numbers and equations and all. We have beyond that also, we have like the data representation. We need to interpret certain informations, which is in the form of a data. So to interpret this, those data, we have to have its representation. So that is what we are going to do in this class, today's class. Okay? The representations are meant for what? It can help us in analyzing, interpreting, and then get finally deriving a result, okay, of the given informations. Now, there are different types of representations, of which, bachcho, aap logon ne ye 8th class mein padha bhi hoga, pictorial representation, and tabular mein bhi kiya hai kuch. Then we have graphical. So we'll be doing today graphical. Before we go in for graphical, we have the pictorial and the tabular form, a small short introduction of this. Now, pictorial mein aap log ne kya kiya hai? We have discussed about the pie chart. Hai na? Pie chart yaad karke dekho bachcho. Pie chart kya hai? It is actually a representation of any information in the form of a sector of a circle. Each activity is proportional to the sector of a circle, which explains the relationship between the whole and its parts. ये सब याद आ रहा है बच्चों? ये आपके पास जो भी information है, data available है, उसको हम एक pictorial form में लिखेंगे. And that pictorial form is in the form of a circle. And circle के sector के form में. Sector क्या होता है? I'll just take you to the diagram. Sector is actually a region between the circumference of a circle and the two radii. ठीक है, जैसे ये एक रेडियस है, ये कैन यू सी दिस, दिस इज वन रेडियस, दिस इज वन रेडियस एंड दिस इज अनदर रेडियस. सो इसके रीजन के बिटवीन ये जो लिखा है, दैट इज अ सेक्टर ऑफ अ सर्कल बिटवीन द सर्कमफ्रेंस. ठीक है, सो दैट्स हाउ वी रिप्रेजेंट इन पाई डायग्राम. सो व्हाट इज दिस इंफॉर्मेशन? द इंफॉर्मेशन इज रिगार्डिंग द डिफरेंट लैंग्वेजेस द स्टूडेंट्स ऑफ एनी क्लास दे स्पीक. Yes, ma'am. Suppose, assume करिए, देखिए, there are 72 students. उनमें से the languages they speak at home, maybe it's at home. तो उसमें कितने बच्चे हैं हिंदी बोलने वाले? They are 40. English बोलने वाले 12. Marathi 9. Tamil 7. Bengali 4. So that way, 72 students are actually knowing or speaking whatever you can interpret. तो इसमें आप कैसे represent करेंगे? How will you represent this data? This is one form which is known as a pie diagram. That is, we represent it in the form of a circle. Yes, ma'am. Ab aap circle mein kaise karte hain? Beena ma'am, here I would like to ask you one question when you are explaining pie chart, that why specifically we use circles for pie chart, ma'am? Oh, good question. Umvesh ji, bahut achha question. Actually, dekhiye, isme aapko kya picture mil raha hai? आपको एक क्लियर, एज आई डिफाइंड, एक डेफिनेशन देखा ना आपने, ऊपर एक डेफिनेशन देखा ना, इट्स अ होल एंड इट्स पार्ट्स.
the रिलेशनशिप, इट एक्सप्लेन्स द रिलेशनशिप बिटवीन होल एंड इट्स पार्ट्स. तो आपको ये सर्कल के थ्रू, अगर आपको हिंदी बोलने वाले बच्चों के बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए, तो सर्कल का रीजन और सर्कुलर रीजन, पूरा सर्कल का रीजन हिंदी बोलने वाले बच्चों का और पूरा सर्कुलर रीजन, इन दोनों के पार्ट में आपको एक रिलेशन समझ में आ रहा है. इंग्लिश बोलने वाले और द होल सर्कल, उनके बीच में एक रिलेशन समझ में आ रहा है. मराठी बोलने वाले और उनके बीच में रिलेशन पूरा सर्कल से समझ में आ रहा है. नाउ इंस्टेड ऑफ द सर्कल, अपन कोई और फिगर ले लेते हैं. एज्यूम करिए हमारे पास एक रेक्टेंगल है, yes, ma'am. आप रेक्टेंगल, रेक्टेंगल इज अ सिंपल एक्सप्रेशन आई एम सेइंग, मान लीजिए एक रेक्टेंगल है. अब आप बताइए इसको किस तरह से डिवाइड करें ताकि हमारे पास इंफॉर्मेशन बिल्कुल क्लियर है. तो आपको फिर क्या है, इसको छोटे छोटे रेक्टेंगल्स में भी डिवाइड करना पड़ेगा. बिल्कुल मैम, है ना. अब वो छोटे छोटे रेक्टेंगल्स भी आपको पहले मेजर करके इसको डिवाइड करना पड़ेगा, ये पूरे रेक्टेंगल्स को छोटे छोटे रेक्टेंगुलर पार्ट में. अब वो रेक्टेंगुलर पार्ट कितना होगा, या तो टोटल 72 पार्ट में करिए आप. तो 72 पार्ट में आप डिवाइड करेंगे तो डू यू थिंक कि ये पॉसिबल हो सकता है, वर्किंग कंडीशन, वर्किंग पार्ट, ये इतना आसान होगा? नहीं मैम, बहुत ही मुश्किल होगा, टाइम लेगा, बहुत मुश्किल है, टाइम लेगा ये. यस मैम, हम जो काम करने चाह रहे थे उससे हम हट के जाएंगे, डिविएट हो जाएंगे. यस मैम. तो ये क्या सर्कल से क्या हमें क्या है, सेक्टर, एज आई सेड, सेक्टर जो है वो सेंटर से कनेक्टेड है. तो सर्कल का पार्ट को हम डिफरेंट पार्ट्स में डिवाइड कर रहे हैं, एंड सेंट्रल एंगल्स अगर डिवाइड करेंगे तो क्या है हमारे पास, ये वर्किंग पार्ट जल्दी ही हो जाएगा, जल्दी से हम एक्सप्लेन कर सकते हैं, हम जल्दी से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, हमें इसमें रिप्रेजेंटेशन में टाइम नहीं लगेगा. कोई भी और फिगर आप यूज करोगे ना, तो उसका ड्रॉबैक ये है कि उसका रिप्रेजेंटेशन में हमें बहुत टाइम लगेगा. बिल्कुल मैम, समझ में है. तो ये हम इजी, अच्छा सर्कल की जगह कोई और, कोई भी शेप ले लीजिए आप, एलिप्टिकल शेप, ट्रायंगुलर शेप, कोई भी आप जो शेप सोचेंगे, आप उसमें थोड़ा सा परेशान हो, ऐसा नहीं कि नहीं हो सकता है, बट आप जरूर परेशान है. हम टाइम अपना वेस्ट करेंगे किसमें, रिप्रेजेंटेशन में. हमें रिप्रेजेंटेशन में टाइम नहीं, हमें क्यों चाहिए ये रिप्रेजेंटेशन, हम इस डेटा को इंटरप्रेट करना चाहते हैं. इंटरप्रेट मतलब आप समझना चाहते हैं कि इस क्लास के 72 बच्चों में कितने बच्चों को हिंदी समझता है. तो इसमें दिख रहा है कि इतने बच्चों को हिंदी समझता, दैट मीन्स मेजोरिटी जो बच्चे हैं, ये देखिए आपको दिख रहा है बिल्कुल सेमी सर्कल से आगे जा रहा है ये रीजन, इसका मतलब ये है कि ज्यादा से ज्यादा बच्चे हिंदी समझते हैं, है ना. Yes, तो कोई अगर इंटरप्रेट करना है कि अपने क्लास में कुछ बताना है तो क्या हम हिंदी में बता सकते हैं क्या, ये हम सोचने की बात, ये दिस इज व्हाट वी आर इंटरप्रेटिंग. तो ये इंटरप्रिटेशन हमें इसमें देख के भी क्लियर हो जाता है, एंड ये इजी टू एक्सप्रेस ऑल्सो. ये अब आप समझ में, ये चीज मैं हमेशा बच्चों को क्लास में भी बताने की कोशिश करती कि आप कोई भी फिगर ले लीजिए आपके छपके पर, बट हर फिगर का रिप्रेजेंटेशन इज नॉट इजी. आपने बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछ लिया एकदम से. तो और मैं एक्सपेक्ट करूंगी ओमवेश जी आपसे क्वेश्चंस, ठीक है. इंडीड मैम. हाँ, नाउ हाउ डू वी फाइंड, ये आप लोगों ने किया होगा बच्चों क्लास लास्ट ईयर, दैट इज टोटल जो अपना 72 है, 72 का जो पार्ट है वो टोटल, दैट इज ये पूरा सेंट्रल एंगल क्या है, the central angle measure of this circle, central angle pura is 360. So 360 mein kitna part hoga, 40 is out of 72, it is out of 360 kitna hoga, 200. To aapko ek kaam karna hoga, that is how to construct this. Aap ek radius banayenge, jaise ye ek radius banaya maine, yahan se aap protractor use karke 200 degree measure kariye. To jahan 200 degree measure karta hai aap wahan pe line dusra radius bana dijiye. देखिए बनने का कंस्ट्रक्शन ऑफ दिस चार्ट देखिए कितना इजीली बन रहा है. उसके बाद नेक्स्ट मेजरमेंट दैट वी सी इज 60 डिग्री, दैट इज 12 on 72 मल्टीप्लाइड बाय 360. अब आप देखेंगे ध्यान से, 72 एक्चुअली 5s are 360 होता है, तो ये 5s हो जाएगा, तो 12 5s are डायरेक्ट है, हमें कैलकुलेशन भी इजी हो गया, 12 5s are 60. तो आपको यहाँ से, दैट इज आप प्रोट्रैक्टर को यहाँ रखिए और यहाँ से आप 60 डिग्री मेजर करिए, जहां भी आप 60 डिग्री मेजर करेंगे वहां एक लाइन ड्रॉ कर दीजिए. ऐसे ही आगे चलेंगे, देन वी फाइंड दिस इज 9 5s are 45. तो यहाँ से शुरू करेंगे आप, 45 डिग्री मेजर करेंगे तो वहां पे एक रेडियस बना देंगे. देन 35 डिग्री, ये एक्चुअली ये यहाँ से मैंने देख लिया, यहाँ दिस इज अगेन ऑर्डर, एनी टाइम एनी ऑर्डर. मैंने ऑर्डर थोड़ा चेंज करके ये बताने की कोशिश की कि आपको ये ऑर्डर के फॉलो करने की जरूरत नहीं है, आपकी इच्छा के अनुसार. मैंने यहाँ से उल्टा 35 डिग्री ले लिया, एंड देन जो बचा था मैंने क्या किया,
कि देखा मेजर करके प्रोट्रैक्टर से कि इसका मेजर कितना आ रहा था, इसका मेजर एग्जैक्टली 20 आ रहा था, दैट मीन्स मेरा जो बनाया वो कंस्ट्रक्शन वाला फिगर है एग्जैक्टली करेक्ट फिगर है, ठीक है. सो दिस इज वन वे ऑफ रिप्रेजेंटेशन. अब इसके आगे आप लोगों ने देखा होगा टैबुलर रिप्रेजेंटेशन. जैसे अगर आपके पास ये इंफॉर्मेशन है कि अपने पास द मार्क्स ऑब्टेन बाय 20 स्टूडेंट्स, मार्क्स ऑब्टेन बाय 20 स्टूडेंट्स इन मैथमेटिक्स आउट ऑफ दैट इज इट इज आउट ऑफ 100, ठीक है. ये एक अपने पास इंफॉर्मेशन है. तो ये जो इंफॉर्मेशन है अपने पास, ये इंफॉर्मेशन एक्चुअली एक एक कैंडिडेट्स का है आउट ऑफ 20 बच्चों का, ठीक है. तो ये आप 20 तक लेके जाइए, आपको पता चलेगा कि एक लिखने में इससे इंफॉर्मेशन हमें क्लियर नहीं मिल रहा है. तो इसको हम कन्वर्ट करेंगे एक टेबल में, एंड दैट टेबल इज टैली मार्क्स. टैली मार्क ये है कि हमने देखा है कि इस टेबल में अपने को मिनिमम जो आ रहा है, मिनिमम मार्क्स जो आ रहा है अपना, वो दैट इज समवेयर अराउंड 22 है. अब देखिए इसको, यस मैम, इट इज समवेयर अराउंड 27. देखिए 27 दिखे आपको. नाउ ये 27 से ही, मतलब वी इससे नीचे जा नहीं रहा, 20 से नीचे नहीं जा रहा है. तो हमने टेबल बनाया जो है दैट इज फ्रॉम 20 ऑनवर्ड्स. तो 10-10 के क्लास इंटरवल में ले लिया हमने. 20 से 30 कितने बच्चे हैं, विल काउंट यहाँ से देख लेंगे आप, काउंट टैली मार्क से. तो पहला वाला जो टैली मार्क 91 कहाँ आएगा, 91 विल बी बिटवीन 90 to 100 वाला रेंज. तो विल पुट अ टैली, एक टैली ऐसा डालते हैं. देन 82 का दिस इज हाउ इट इज कंस्ट्रक्टेड. ये बच्चों आप लोगों ने किया होगा. नेक्स्ट 100 भी यहाँ पे आ गया. नेक्स्ट तीसरा भी 100 है. फिर 96 यहाँ आ गया. एंड देन 65, देन 82 इज हियर, 76, 79, 90 यहाँ आएगा, क्योंकि हमने 100 यहाँ लिया तो 90 यहाँ. अपर लिमिट एक बार सोचना पड़ेगा कि अपर लिमिट कहाँ लेना है. दिस इज हाउ वी कंस्ट्रक्ट. तो अब आप ये एक फॉर्म में देखें. नाउ वी मूव ऑन टू द नेक्स्ट फॉर्म दैट इज नोन एज द ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन. तो इसमें सबसे पहले जो देखेंगे वो है अपना बार ग्राफ. नाउ व्हाट इज दिस बार ग्राफ? बार ग्राफ एक्चुअली एक अनदर फॉर्म, पिक्टोरियल फॉर्म ऑफ, पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन है एक्चुअली ये, ऑफ अ डेटा ऑफ सर्टन आइटम्स इन विच यूजली बार्स ऑफ यूनिफॉर्म विड्थ आर ड्रॉन विद इक्वल स्पेसिंग बिटवीन देम ऑन वन एक्सिस. अगर मान लो हमने एक्स एक्सिस लिया है, देन द डिपिक्टिंग द वेरिएबल आइटम्स, दैट इज जो वेरिएबल आइटम है उसके बारे में हम वो एक्स एक्सिस में ले आए. द वैल्यूज ऑफ दोज वेरिएबल्स, जो वैल्यूज है उन वेरिएबल्स का, उसको हम दूसरे एक्सिस में लेंगे. And that actually is the height of the bar. Bar means a rectangular shape. ठीक है, देखिए एक information है. जैसे information ये है, following are the members of a family. कौन कौन है? एक grandfather है, grandmother है, then father, mother, दो बच्चे, two children, namely Shank and Sri Lakshmi. Yes, ma'am. And उनके house help भी है Himanshi. तो इनके बारे में क्या है, इनका जो लिखा है, convert the information given regarding consumption of chapatis. ये सोच लो dinner में कितने chapatis खा रहे हैं. Yes, ma'am. And ma'am, before you explain this question to our learners, I would like to also know from you that as you explained us about pie chart, I want to know from you that when we talk about bar graph and you were explaining the definition, why items were along x-axis and not y-axis, ma'am? Actually, देखो इसमें आपको ये मैंने लिखा है. Can you see this word say? Yes, ma'am. Say the x-axis. Say the y-axis. That means I assume that it is on the x-axis. All right. And then in that case, दूसरा quantity जो है वो y-axis में होगा. अगर आपने इसको x-axis में लिया, तो ये y-axis में होगा. ठीक है? Okay. ऐसे इसमें fix नहीं है. But एक चीज है. देखिए एक minute. Let us continue with what I have written. ठीक है? आप फिर मैं आपका बात में लेकर आऊँगी. Yes, ma'am. तो पहले मैं देख ये एक्स एक्सिस. नाउ व्हाट इज एक्चुअली सेड इज कि हमने इसको एक यूनिफॉर्म विड्थ में एक रेक्टेंगुलर बार बनाया है. बार बनाया मतलब रेक्टेंगुलर, रेक्टेंगल बना रही हूं मैं. तो यूनिफॉर्म विड्थ व्हिच आई एम टेकिंग ऑन द एक्स एक्सिस. ठीक है, तो अब आप देखिए जैसे इंफॉर्मेशन है, इंफॉर्मेशन क्या है फैमिली मेंबर्स के बारे में. एंड देन देखिए ये बार ग्राफ है, ये हमारा बार ग्राफ है. तो ये जो इक्वल विड्थ मतलब ये जो लेंथ है, कैन यू सी दिस लेंथ? यस मैम. ये दिस इज नोन एज the width, ठीक है, and then उसका rectangle का length ये हो जाएगा या अपना, this will be the length of width, yes, fine. तो हमने क्या किया, family members को अगर हमने x-axis में लिया, the number of chapatis that is representing on the y-axis, this is y-axis,
ठीक है, दिस इज एक्स एक्सिस, फाइन। नाउ इसमें ये जो लेंथ जो है, इट इज एक्चुअली करिस्पॉन्डिंग टू द चपातीज ईच मेंबर इज हैविंग, ठीक है, इसके लेंथ के बारे में बात कर रहे हैं अपन। तो चपातीज, ग्रैंडफादर कितना लेते हैं डिनर पे चपाती, दो। ग्रैंड मदर कितना लेती है, चार। फादर कितना लेते हैं, फोर। तो ये जो लेंथ जो है, जो रेक्टेंगल का जो हम लेंथ बनाएंगे वो है ये नंबर्स। तो ये देखिए, ग्रैंडफादर का दो ही रेक्टेंगल, दो ही चपाती, तो ये जो लेंथ है दिस रिप्रेजेंट टू, एंड इसका ब्रेथ तो सेम ही है। नाउ ग्रैंड मदर थ्री चपाती लेती, ये लेंथ चेंज हो रहा है। ये फादर जो चार चपाती खा रहे हैं उनका लेंथ चेंज हो रहा है, दिस रिप्रेजेंट्स फोर। आप इसको काउंट करिए, यहां से काउंट करिए, देखिए दिस इज हाउ इट इज रेड, ठीक है। अब आप मान लीजिए, जैसे आपने क्वेश्चन पूछा, यहां मैंने फैमिली मेंबर्स ले लिया, यहां मैंने फैमिली मेंबर्स ले लिया और यहां नंबर ऑफ चपातीस ले लिया, कोई बात नहीं। yes, आपको क्या डिफरेंस दिखेगा, आपको क्या डिफरेंस दिखेगा, क्योंकि आप जो मेंबर, फैमिली मेंबर्स जो आइटम्स है, वेरिएबल आइटम्स जो है उसको हम इसमें ले रहे हैं, तो उसका विड्थ यहाँ पे देखेंगे, फिर लेंथ कहाँ होगा, ये हो जाएगा ना लेंथ उसका। यस मैम। और स्पेस, इक्वल स्पेस करेंगे तो हम ऐसे करके लेंथ रेक्टेंगल्स बनाएंगे अपन। तो थोड़ा सा जो हम अपने, इट इज अकॉर्डिंग टू आवर परसेप्शन, आप क्या कैसा देखना पसंद करेंगे, आपको ऐसा वर्टिकल रेक्टेंगल देखना पसंद करेंगे या हॉरिजॉन्टल रेक्टेंगल, ये आपके चॉइस पे है। मुझे एक्चुअली हर बुक्स में ऐसा वर्टिकल दिखता है तो एक आदत हो गई है, तो हमने यूज किया, अदरवाइज इसका कोई भी फिक्स्ड रूल नहीं है, आप अपनी मर्जी से ले सकते हैं। दिखने में और स्टडी करने में और देखने में मुझे लगता है, तो बच्चे आपका चॉइस है, ओमवेश जी आपका भी चॉइस है, आप जो चाहिए ले सकते हैं, हॉरिजॉन्टल ले सकते हैं, तो आपको रेक्टेंगल्स खड़े खड़े के बदले में रेक्टेंगल्स आड़े में दिखेंगे, बस इतना ही डिफरेंस आएगा आपका। बिल्कुल मैम, है ना, रेक्टेंगल इस तरह से दिखेगा आपको, आप इसे, आपको ऐसे ये रेक्टेंगल, इस तरह के रेक्टेंगल देख के अच्छा लग रहा है तो ठीक है, नो प्रॉब्लम, उसमें कौन सी बड़ी बात है, ऐसे दिखेगा आपको, बस ये दिख रहेगा, यही एक डिफरेंस दिखेगा, फाइन। बिल्कुल मैम, तो ये है आपका। तो बट बार ग्राफ का क्या है सबसे इम्पोर्टेंट चीज अपना, कि आपको जो रेक्टेंगल बनाना है, बार्स बनाने हैं, उसके बारे में इंफॉर्मेशन क्या होना चाहिए अपने को, इंफॉर्मेशन ये होना चाहिए कि हर बार का विड्थ, तो हर रेक्टेंगल का विड्थ जो है सेम होना चाहिए, ये एक इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है। एंड देन इन दोनों के बीच का भी स्पेसिंग भी सेम होना चाहिए, ये जो दोनों के बीच का स्पेसिंग है ये भी सेम होना चाहिए, ये चीज का आपको ध्यान रखना है जब आप बनाओगे। जरूर मैम, ठीक है, ये दो चीज को ध्यान। अब जो लेंथ है रेक्टेंगल का, जो लेंथ जो जिसको हम हाइट से यहां बोलेंगे, वो डिपेंड करता है एक एक वैल्यू से, एक एक वैल्यू से। जैसे पहला है ये पॉलिटिकल पार्टी का विनिंग ऑफ सीट्स, दे वन द सीट्स, उसके बारे में है, इसको हम अपने अभी जो इलेक्शन रिजल्ट आया उससे मत कंपेयर करिएगा बच्चों, ये रैंडम इंफॉर्मेशन है जो आपके टेक्स्ट बुक से मैंने उठाया है, ठीक है। कोई ए बी सी डी ई एफ जी पार्टीज है और ए पार्टी विन करता है बाय 75 सीट्स, बी पार्टी, ऐसा तो कोई अपना सिचुएशन नहीं है, तो इसलिए अपन इसको, दिस इज जस्ट फिक्टिशियस, है ना, इसको कोई रियल मानना नहीं बच्चों। ये जो 75 है, देखिए आप 75 देखिए, हाँ। अब एक और चीज, अब आप देखिए ग्राफ पेपर में आपके साथ का प्रॉब्लम क्या आता है, कि ग्राफ पेपर में सबसे बड़े प्रॉब्लम ये आता है कि हमारा जो ग्राफ का डिवीजन होता है वो एक्चुअली छोटे छोटे स्क्वायर्स दिखते हैं आपको ग्राफ पेपर में, छोटे छोटे स्क्वायर्स दिखते हैं, और यूजुअली हम उसको 1-2 से स्टार्ट करते हैं, यहाँ पे भी 1-2 से ही स्टार्ट होता है, बट हमारा जो इंफॉर्मेशन है वो 2-digit नंबर्स है, तो वो इंफॉर्मेशन हमें देना है। दैट इज ये जो वाई एक्सिस में जो लेंथ है, दैट इज ये जो दिख रहा है, ये 10 डिवीजन जो है, 10 डिवीजन जो है हमारे पास, ये छोटे छोटे डिविजन्स होते हैं ग्राफ पे, अच्छो देख आप लोग को आइडिया है, छोटे छोटे डिफरेंस के बाद एक बड़ा डिविजन होता है, फिर छोटे छोटे डिविजन के बाद एक बड़ा सा डिविजन होता है, दैट इज सेकेंड नंबर, इस तरह से डिविजन्स होते हैं। तो 10 डिवीजन जो है वो एक्चुअली 10 बोर्ड्स और सीट्स ये बोल देते हैं, 10 सीट्स, दैट इज हर डिविजन को एक सीट से लग गया। तो 75 जो है वो 75 कहाँ आएगा, 70 और 80 के बीच में, एग्जैक्टली बीच में दिख रहा है कि नहीं आप, तो लेंथ ऑफ दैट फर्स्ट रेक्टेंगल विल बी 75, लाइकवाइज द नेक्स्ट रेक्टेंगल व्हिच हैज 55, दैट इज 55 सीट्स,
किया है, 50 और 60 के बीच में होता है 55, देखिए 50 और 60 के बीच में दिस वैल्यू सही है. Now 37, next one. 37 is more closer to, that is 37, इसके आधा से थोड़ा सा ऊपर है. देखिए देखिए आप एक्सटेंड करिए, दिस इज व्हाट यू गेट. एंड लाइकवाइज ये नंबर्स हर रेक्टेंगल्स के लेंथ के बारे में बताता है. तो ग्राफ यूज करेंगे तो आपको एग्जैक्ट लेंथ में प्रोपोर्शनेटली आप एक्सप्लेन कर सकते हैं. आपको इसको बनाने की जरूरत नहीं है, आपको ग्राफ में इंफॉर्मेशन है, तो वी कैन ऑलवेज टेक अ प्रोपोर्शनेट. बिल्कुल मैम. मैम जैसा कि हमारा कार्यक्रम अब अपने अंतिम पड़ाव में है, तो जो कंक्लूडिंग रिमार्क्स या कंक्लूडिंग पॉइंटर्स आप बच्चों को देना चाहें. हाँ ठीक है. अब आप देखिए इस बार ग्राफ का क्या एडवांटेज है. देखिए एक ऑलरेडी कंस्ट्रक्टेड बार ग्राफ है. पहले वाले क्वेश्चंस में हमें बार ग्राफ बनाने के लिए बोल रहे थे. अब बार ग्राफ हमें दिया है, वो डेटा इंटरप्रिटेशन की बात कर रही थी ना मैं, उससे उसके लिए. अब आप देखिए बार ग्राफ देख के आपको इसमें इंफॉर्मेशन है, कुछ 40 स्टूडेंट्स क्लास 9 के बच्चों के बारे में बात करना है. 40 स्टूडेंट्स वेर आस्क्ड अबाउट द मंथ ऑफ देयर, दैट इज उनके बर्थ डेट जो है उस पूछा गया. तो वो कौन से मंथ में पैदा हुआ है वो बताने के लिए बता रहे थे बच्चे. तो उसका हमने रिप्रेजेंटेशन किया है. तो ये रिप्रेजेंटेशन से आपको क्या क्या आप इंटरप्रेट कर सकते हैं ये बता रहे हैं. जैसे ये आपको सबसे लंबा टॉलेस्ट है. ये टॉलेस्ट मतलब बहुत सारे बच्चे अगस्त मंथ में का बर्थ है उनका. अब बहुत सारे बच्चे मीन्स 40 में से कितने बच्चे दिख रहे हैं आपको, ये तो दिख रहा है सिर्फ 6 बच्चे जो है अगस्त मंथ में. और कुछ और भी जो भी आपको इन्फॉर्मेशन, जैसे ये जनवरी मंथ में कितने बच्चों के बर्थडे आते हैं, 3 बच्चों के हैं, और जो फरवरी मंथ में 4 बच्चों के. तो उसके बेसिस में अगर आपको कोई क्वेश्चन का आंसर करना है तो आप इस ग्राफ को देख के आप उसका आंसर कर सकते हैं. जैसे आपका पहला क्वेश्चन, हाउ मेनी स्टूडेंट्स वे बॉर्न इन नवंबर मंथ, आप देख के बताइए कितने बच्चे हैं. आपको क्या करना है, आपको सिर्फ एक काम करना है कि आप जस्ट एक लाइन ड्रॉ करिए. नवंबर मंथ है ना ये, नवंबर मंथ से लेके आप इसको जस्ट ये करके देखिए कि ये लाइन एक्चुअली कहाँ मीट करता है, ऑलमोस्ट कौन से पॉइंट पे मीट करता है. आप ये देखिए कौन से पॉइंट पे, देखिए नवंबर मंथ इज दिस, इट इज पॉइंटिंग टुवर्ड्स विच वैल्यू, दिख रहा है हॉरिजॉन्टल लाइन दा बना दिया मैंने आपको. आप ये देख कलर दिख पा रहे आपको. हाँ अब आप देखिए कलर दिख गया आपको. उमेश जी दिख रहा है आपको? यस मैम. तो ये क्या वैल्यू बता रहा है, इट इज मूविंग टुवर्ड्स 4. तो क्या है नंबर ऑफ स्टूडेंट्स वर बॉर्न इन मंथ ऑफ नवंबर, क्या होगा ये इस ग्राफ को देख के समझ में आ रहा है, देयर वर 4 स्टूडेंट्स हु वर बॉर्न इन नवंबर मंथ. ठीक है, इन विच मंथ द मैक्सिमम नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, किस महीने में सबसे ज्यादा बच्चे बॉर्न हुए हैं, ये सबसे टॉलेस्ट है ये. यस मैम सितंबर. कौन से मंथ में ये, तो आपको जो क्वेश्चन पूछा है उसके बारे में आप जवाब दे सकते हैं. Isn't it? Yes, ma'am. Is there any month where same number of students were born? ऐसा कोई महीना है कि जहां आपको लग रहा है कि एक ही महीने में, मतलब एक पर्टिकुलर नंबर जो है से दो तीन महीने में हो रहा है. मुझे ये ग्राफ देख के दिख रहा, देखिए ये फोर जो है नवंबर एंड दिसंबर, अक्टूबर नवंबर दिसंबर में भी दिख रहा है. और एक और है, आप अगर ध्यान से देखेंगे तो ये भी मुझे दिख रहा है, एक दो. Yes, ma'am. ये भी दिख रहा है मुझे एक ही अलाइनमेंट में. So, ma'am, along with these exercises, ये क्वेश्चन के साथ साथ मैं जैसा समझ पा रहा हूँ एक बहुत इंटरैक्टिव तरीका भी है जिससे इक्वेशन सॉल्व करते करते बच्चे ग्राफ्स के बारे में सीख भी पाएंगे. और मैं यकीन मानता हूँ कि आपने जिस तरीके से बहुत ही इंटरैक्टिव वे में बच्चों को पढ़ाया है उन्हें बहुत सारी जानकारी मिली होगी. तो टू कंक्लूड द प्रोग्राम आई वुड रियली लाइक टू एक्सटेंड माई थैंक्स टू यू मैम. थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस इन टूडेज प्रोग्राम. थैंक यू. विल बी टेकिंग अप द नेक्स्ट टू फॉर्म्स इन द नेक्स्ट क्लास. इंडीड मैम. So, dear learners, before we wind up the program, I would like to tell you that up next we have line up several programs that you can watch on PME Vidya channel numbers. 3 baje aap padhenge class 10th science ka carbon and its compound, which is the next program. And after that at 3:30, you can join us to learn class 10th Urdu ka unwan, Rubai Mir Anis. At 4, you can join us for our online training program, which is Mansik Swasth or social media. At 5, you can join us to learn building a positive school climate in the Sahyog program. And after that, at 5:30, there is the school and leadership development, a special program on that. So with that, I wind up the program. Thank you so much for joining us today in this live session. Namaskar.